شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ عقیدے کے اس درس میں ہم شریک ہیں. تو آج چونکہ پہلا دن ہے تو عقیدے کی کچھ بنیادی باتیں سوالات ہم آپ سے کریں گے. جواب اگر معلوم ہے تو آپ دل میں بھی جواب دے لے سکتے ہیں. ساری باتوں کا خلاصہ اس لیے ہے کہ جب ہم حدیث جبریل کی شرح پڑھنے والے ہیں تو ہر چیز کی ماں ہوتی ہے, تو سنت کی ماں کیا ہے؟ حدیث جبریل ہے. سنت کی اماں کیا ہے؟ حدیث جبریل ہے, جس سے علماء نے 50 سے زائد مسئلے نکالے. 50 سے زائد مسئلے, ساری شریعت کا خلاصہ حدیث جبریل میں بیان کر دیا گیا ہے. اسی لیے اسے سنت کی ماں لوگ کہتے ہیں. تو میں نے چاہا کہ سب سے پہلے آج چونکہ ہمارے پاس 40 منٹس ٹائم ہے تو عقیدے کے کچھ سوالات ہم آپ سے کرتے ہیں. یہ ضروری نہیں کہ آپ جواب جب تک دیں گے میں آگے نہیں بڑھوں, ایسی بات نہیں. ہم سوال کریں گے, جواب یاد ہے تو آپ دل میں جواب سوچ لیجئے, جواب یاد نہیں ہے تو ہم دوسرے سوال کی طرف بڑھ جاتے ہیں. تو ہمارے ساتھ پہلا سوال ہے, ہمارا رب کون ہے؟ بس خلاص, ہمارا رب اللہ تعالیٰ ہے. لیکن جب اس کی تفصیل میں آپ جائیں گے تو رب کے کیا معنی آتے ہیں, کم از کم اتنا تو معلوم ہونا چاہیے. رب کے تین معنی عام طور سے ہم لوگ کہتے ہیں, خالق, مالک, رازق. کیا بولتے ہیں؟ سسٹائنر, اونر, کریٹر. اللہ تعالیٰ رب ہے. رب کے تینوں معنی آتے ہیں, رب روزی دینے والا, پیدا کرنے والا, اور پیدا کرنے والا مالک, اونر. ساری کائنات کا مالک کون ہے؟ اللہ تعالیٰ ہے. تو یہ تو معلوم ہو گیا الحمدللہ, نہیں؟ تو اسی طرح دوسرا سوال عقیدے کی باب میں ہر جگہ کیا جاتا ہے. ایک سوال مس ہو گیا نہیں ان سے, تو یہ سارا ریکارڈنگ رہے گا تو آپ اسے سن لیں, تو انشاءاللہ اس کے بہت سارے فوائد ہوں گے انشاءاللہ. تو اللہ تعالیٰ کہاں ہے؟ عقیدے کے باب میں ایک دوسرا سوال کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کہاں ہے, تو عام طور سے جواب آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ عرش پر ہے. تو جو لوگ صاحب علم ہیں وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ عرش پر ہے, لیکن جو لوگ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ اللہ ہر چیز میں, اس ڈیسک میں, آپ میں, ہر جگہ اللہ تعالیٰ ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ بہت سارے ایسے جانور بھی ہیں جو ناپاک ہیں. اگر آپ ہر جگہ ہیں مطلب کیا ہو جائے گا؟ تو غلط بات ہو جائے گی. سبحانہ وتعالی عما یصفون. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ عرش پر ہے. الرحمن علی العرش استوى, اللہ تعالیٰ عرش پر ہے. تو اسی لیے بہت سارے ایسے ملحد, زندیق, صوفیہ تھے جن سے کہا جاتا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو, تو وہ لوگ کہتے تھے کہ میں کس کی عبادت کروں, میں جب خود اللہ ہوں تو میں عبادت کس کی کروں. تو ایسے ملحد زندیق بھی تھے. تو اللہ تعالیٰ عرش پر ہے. اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی مخلوق کون سی ہے؟ کیا نہیں, ہم لوگ سالوں سے پڑھ رہے ہیں تو ہم کو عقیدے کی یہ بنیادی باتوں کا تو علم ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی مخلوق اس کا عرش ہے. تو عرش کا حوالہ دے کر جب کبھی آپ دعا کرتے ہیں تو آپ کی دعا اللہ تعالیٰ جلد قبول کرتے ہیں. یا اللہ, بڑے عرش کے رب, یا اللہ میری دعا کو قبول فرما. اللہ تعالیٰ دعا ضرور قبول کرتے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ عرش کہاں ہے؟ عرش کہاں ہے؟ اتنا بڑا عرش ہے,
तो जैसे उलमा ने लिखा कि अर्श सातों आसमानों के ऊपर है, सात आसमान है, सातों आसमानों के ऊपर अल्लाह ताला का अर्श है। अल्लाह तबारक व तआला वसीअ कुर्सीयुहु समावाती वल अर्द, अल्लाह ताला की जो कुर्सी है आसमान और ज़मीन को समाये हुए है। इसी तरह एक सवाल अक्सर आता है, बच्चे हैं स्कूलों में कॉलेजों में पढ़ाया जाता है कि पहले बंदर थे, बंदर से क्या बने, इंसान बने। लेकिन अल्लाह सुभान व तआला कहते हैं कि हमने इंसान को पैदा किया। हमको किसने पैदा किया, कोई कहता है तो हम कहते हैं अल्लाह ने पैदा किया। तो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में जगह जगह कहा कि हमने इंसान को मिट्टी से पैदा किया, कभी कहा कि खन खिनाती हुई मिट्टी से पैदा किया, मिन सलसालिन कल फखार, हमने इंसान को खन खनाती मिट्टी से पैदा किया। तो सारी बात का खुलासा है कि अल्लाह ने इंसान को किससे पैदा किया, मिट्टी से पैदा किया। पैदा किया किसने, अल्लाह ने। तो हम बंदर नहीं थे, ना बंदर से पैदा हुए, शायद डार्विन था वो बंदर से पैदा हुआ, लेकिन अल्लाह ने हमको बताया कि हम किससे पैदा हुए, अल्लाह ने हमको मिट्टी से बनाया। ठीक है, अब सवाल यह है कि फिर अल्लाह ताला ने ये सारा संसार क्यों सजाया, ये सारा कायनात आबाद करने की ज़रूरत अल्लाह को क्या पड़ी, क्यों अल्लाह ने हमको पैदा किया। दुनिया में हम आते हैं, सऊबतें सहते हैं, तकलीफ़ें, मुसीबतें, बीमारियाँ, इसकी ज़रूरत क्या है, अल्लाह को इसकी ज़रूरत क्या पड़ी। तो अल्लाह ने सूरत उद्दारियात आयत नंबर 50:6 अल्लाह ताला ने कह दिया, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, हमने ये जो सारा संसार बनाया है इसलिए बनाया है कि लोग क्या करें, हमारी इबादत करें, लोग हमारी इबादत करें। ठीक है, उसके बाद एक और चीज़ जिसके बारे में वो कहते हैं कि बहुत सारी चीज़ें हम पर फ़र्ज हैं, बहुत सारी चीज़ें हम पर फ़र्ज़ हैं, नमाज फ़र्ज है, रोज़ा फ़र्ज है, लेकिन सबसे पहला फ़र्ज हम पर क्या है। तो इसीलिए मैं सवालात आपसे कर रहा हूँ कि आपको एहसास हो कि हमें इल्म की ज़रूरत है। नहीं, अगर हमको मालूम नहीं है तो हमारे दिल में एहसास पैदा होगा कि बहुत सारी चीज़ें अभी भी हमको मालूम नहीं है, हमको इल्म की ज़रूरत है। हम क्यों इल्म से कन्नी कतराते हैं, क्यों जी चुराते हैं, हम समझते हैं कि हम बहुत सीख लिए, हमको बहुत मालूम होगा, अब हमने क्या भी मालूम करने की ज़रूरत नहीं। तो बहुत सारी बातें हमको लगता है कि हमको मालूम नहीं, हमको अभी तक हमको नहीं मालूम। तो सबसे पहला फ़र्ज क्या है, अल्लाह की तौहीद का इकरार करना, अल्लाह ताला की तौहीद का इकरार करना। अल्लाह ताला ने कुरान में बहुत सारे अहकाम बयान किए हैं, तो सबसे पहला हुक्म जो कुरान का है, या अय्युहन्नास उबुदू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। तो मालूम यह हुआ कि सबसे पहला फ़र्ज इंसान पर क्या है, अल्लाह ताला ने सबसे पहला फ़र्ज अल्लाह की तौहीद का इकरार करना, अल्लाह तबारक व ताला की तौहीद का इकरार करना। अल्लाह ताला की तौहीद का इकरार करना क्या होता है, अल्लाह तबारक व ताला अकेला है। किस किस में अकेला है, अपनी ज़ात में अकेला है, पर्सनालिटी अल्लाह ताला की ज़ात अकेली, अल्लाह ताला अपनी सिफात में अकेला है, अल्लाह ताला की जितनी आदतें खसलतें सिफात हैं सब में अल्लाह ताला अकेला, अल्लाह ताला अपने एक्टिविटीज़ में अकेला है। तो अल्लाह ताला बच्चे देता है, किसी को सेहत देता है, किसी को बीमारी देता है, किसी को इज्जत देता है, किसी को माल देता है, सब में अल्लाह अकेला है, कोई दूसरा नहीं दे सकता। इसका माना होता है तौहीद। इसी तरह तौहीद किसे कहते हैं, किसे कहते हैं, हम लोग बोलते हैं पहला फ़र्ज तौहीद है, तौहीद किसे कहते हैं। तो इन्होंने तौहीद फिल इबादा, तो ये कहा कि अल्लाह ताला ही को इबादत के लायक समझना। वो ज़माने में मक्के के वाले बहुत सारी बुतों की इबादत करते थे, लात मनात उज्जा बहुत सारी बुतों की इबादत करते थे। इसी तरह एक और चीज़ जिसके बारे में कहते हैं कि हमारा दीन क्या है, क्या है, क्या है बेटा, इस्लाम है। हमारा दीन क्या है,
हमारा दीन क्या है? इस्लाम है हमारा। लिखते नहीं तुम्हें इस्लाम बोल को लिखते, हाँ लिखे में भी तुम्हारा क्या कौन भाई इस्लाम बोल के। हमारा दीन इस्लाम है इंशाल्लाह, तफसील में हम पढ़ेंगे इस्लाम का कलिमा क्या है। जैसे तो गैर मुस्लिम है उनके अलग अलग हैं, कोई ओम बोलता कोई कुछ बोलता, लेकिन इस्लाम का कलिमा क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इसको बोलते हैं शहादा। इसको क्या बोलते हैं? शहादा, टेस्टमनी। क्या बोलेंगे? शहादा। शहादा उसके कुछ जाबिते हैं, शुरूत हैं। जाबिते और शुरूत के माने उसके कुछ कंडीशन हैं। पहले अल इल्म, शहादा का मतलब है कि आपको उसका इल्म होना चाहिए, मालूम होना चाहिए। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का मतलब क्या है, माना क्या है, मकसूद क्या है, आपको मालूम होना चाहिए। किसी को भी पकड़ के बिठा के ला इलाहा इल्लल्लाह बोल को तो बोल देगा वो, उसको पहले समझ आनी चाहिए कि इसके क्या मतलब है। दूसरा अन्नुत्क, जबान से बोलना ला इलाहा इल्लल्लाह बोल। इल्ला एक उन्हें गूंगा रहा तो क्या भी नहीं, गूंगा बोले तो वो मैं हाँ उन्हें रहा तो क्या भी नहीं, लेकिन बोल सकता है तो जबान से उन्हें क्या करना, बोलना ला इलाहा, तभी चुने मुसलमान होगा। अल इल्म वल यकीन वन नुत्क व तस्दीक, दिल से उसे सच्चा मान। ये सब बारे शरायत है इंशाल्लाह बाद में हमें करें। तो हमारा दीन क्या है? इस्लाम है। इस इस्लाम का करीमा क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह। इस करीमे को नाम क्या बोलते सो? कलिमा तौहीद। क्या बोलते हैं? कलिमा तौहीद, कलिमा तय्यिबा। और क्या बोलते हैं? कलिमा तय्यिबा। और एक नाम भी है कुरान में, कौन बोलेंगे? कौल साबित। क्या बोले उसे? कौल साबित। जैसे हम कब्र में मैयत को दफना देते हैं तो दुआ करते हैं कि या अल्लाह इसको कौल साबित पर साबित कदम रख, मरे बाद भी इसकी जबान से कम अज़ कम कलिमा निकलना। तो इसके बाद एक और सवाल इन्होंने किया, कलिमा शहादत क्या है? शहादत वो तो कलिमा तय्यिबा, कलिमा तौहीद, कौल साबित। ये कलिमा शहादत अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। आदमी गवाही देता है कि मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह ताला के अलावा कोई सच्चा माबूद नहीं है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। हो गया। उसके बाद हमने कहा कि सबसे पहला फ़र्ज क्या है? तौहीद। सबसे बड़ी नेकी क्या है? सबसे बड़ी नेकी कितने की नेकी है? नहीं, नमाज पढ़ना नेकी है, सदका खैरात करना नेकी है, सबसे बड़ी नेकी भी तौहीद है। क्या है? अच्छा, जब सबसे बड़ी नेकी तौहीद है तो सबसे बड़ा गुनाह क्या होगा? शिर्क। खलास, बात समझ में आ गई। तो उसके बाद एक सवाल हमारे साथ है कि जमीन और आसमान को किसने पैदा किया? हम कॉलेज और स्कूल जाते थे तो हमको बोला जाता था कि बिग बॉन्ग थ्योरी था, तो एक बड़ा सा धमाका हुआ जिसमें एक सारी कायनात वजूद में आ गई। तो लेकिन कुरान जब हम पढ़ने लगे तो कुरान ने कहा कि हमने आसमान और ज़मीन को 7 दिन में पैदा किया। नहीं, हमने आसमान सूरह काफ में अल्लाह ताला ने कहा कि हमने 7 दिन में आसमान और ज़मीन को पैदा किया। कभी 6 दिन नहीं, 6 दिन सित्तताई हम 6 दिन, 6 दिन में हमने आसमान और ज़मीन को पैदा किया। तो अल्लाह ताला ने ज़मीन और आसमान को कितने दिन में पैदा किया? 6 दिन, 6 दिन फाइनल, 7 दिन नहीं। वो तो यहूदी बोलते हैं कि 7वें दिन, 7th day स्कूल बोल को बोलते, 7वें दिन अल्लाह पैदा करको रश के आसिस होगा अगर। सुबहान अल्लाह, सुबहानहु व तआला अम्मा यकूलून उलूवन कबीरा। अल्लाह ताला को क्या रश की ज़रूरत पड़ती? 7वें दिन अल्लाह ताला आराम करने लेट गए। तो ये चीज़ गलत है। अच्छा, ज़मीन व आसमान को अल्लाह ताला ने 7 दिन में पैदा किया। उसके बाद एक और बात है कि कभी हमारे बच्चे हैं अपने आप के मुसलमान होने पर कभी सोचने लगते हैं, अरे हमें मारवाड़ा रहे तो अच्छा था, हमें किसी और कम्युनिटी में रहे तो अच्छा था,
तो इसलिए कि अदर कम्युनिटी में आपके लिए रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, आप कुछ भी खा सकते हैं, कैसे भी पहन सकते हैं, किसी के साथ घूम सकते हैं, कोई पाबंदी नहीं है। लेकिन इस्लाम में आपके ऊपर क्या है, पाबंदियां हैं, कपड़े सातिर होनी चाहिए, आपकी गुफ्तार में सदाकत होनी चाहिए, आपके आमाल में अल्लाह का डर होना चाहिए, हराम खा नहीं सकते, सूद ले नहीं सकते, वड्डी हम ले नहीं सकते। लेकिन हमें कहते हैं सबसे अच्छा सच्चा मजहब कौन सा है, कौन सा है, इस्लाम है। और यही इस्लाम का सिक्का अल्लाह की अदालत में चलता है, हाँ? तो अब जो मुसलमान होकर आएगा जन्नत उसकी है। इसीलिए अल्लाह ताला ने कहा अल्लाह के पास इस्लाम के अलावा कोई और दीन नहीं चलेगा, कोई और कोई दीन लेके आता है तो वहाँ वो नहीं चलेगा, सिर्फ मुसलमान होगा जो जन्नत में दाखिल होगा। अब उसके बाद एक और सवाल मेरे साथ है कि हम सब किसके उम्मती हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हैं, हम आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अभी नए नए दज्जाल आए हैं, नए नए नबी भी आए हैं, अभी गौहर बोल के एक आया है, और गौहर शाहीन या गौहर शाह उसके मानने वाले हैं, उसके मानने वाले हैं, लेकिन इतने उसके लिए पागल हो गए हैं कि आप उनको कुछ भी कर लें वो उसे छोड़ने को तैयार नहीं। तो ऐसा जहर उन लोगों को पिला दिया जाता है, ऐसी अकीदत खोंट कर उनकी दिलों में उतार दी जाती है। लेकिन हम मानते हैं हमारे आखिरी नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, नबी आखिरुज़्ज़मा, जिन पर दरूद पढ़ते रहना चाहिए, जिन पर दरूद पढ़ने से हमारी दुआएँ क्या होती हैं, कबूल होती हैं। अच्छा, उसके बाद एक और चीज़ है कि ये तो तय है कि अल्लाह ने हमको किससे पैदा किया, मिट्टी से पैदा किया, वफ़ौक़त तुराबी तुराबू, क्या मतलब, मिट्टी के ऊपर जो कुछ है वो क्या हो जाएगा, मिट्टी हो जाएगा। फ़ौक़त तुराबी तुराबू, मिट्टी के ऊपर जो कुछ है वो क्या हो जाएगा, मिट्टी हो जाएगा। फिर अल्लाह ने कुरान में कहा وَخَلَقَ الْجَانَّ مِن مَارِجٍ مِن نَار, अल्लाह ने जिनों को किससे पैदा किया, आग से पैदा किया, कुरान ने कहा। उसके बाद अल्लाह ताला ने फरिश्तों को किससे पैदा किया, नूर से पैदा किया। तो ये तीनों अलग अलग चीज़ें हैं, अलग अलग चीज़ें हैं। तो इंसान की खिलकत अलग है, जिन की खिलकत अलग है, जिन की खिलकत अलग है। इसीलिए उलमा बाज़ मानते नहीं, बाज़ लोग बोलते हैं कि जिन इस पर सवार हो गया, जिन इसके साथ वैसे करता है जैसे मर्द औरत के साथ करता है। तो लोग बोलते कैसा होगा, उन्हें तो आग, इन्हें मिट्टी, ऐसा नहीं हो सकता। बाज़ लोग बोलते हैं कि नहीं ऐसा होता है, अल्लाह बेहतर जानता है, हम लोगों को तो नहीं मालूम, ना मैं आमिल हूँ ना राकी हूँ, मुझे नहीं मालूम। लेकिन लोग बोलते हैं, उसका इलाज भी करते हैं। हाँ, इल्बत्ता है मस्सनीय शैतान बिनुस्बिम वअज़ा, तो अल्लाह के नबी अय्यूब अलैहिस्सलाम ने क्या कहा, शैतान ने मुझे क्या कर दिया, छू लिया। मस्सनीय शैतान बिनुस्बिम वअज़ा, शैतान ने मुझे क्या कर दिया। तो मस्स शैतान, शैतान टच कर लेता है, कभी औरत पर सवार हो जाता है, उसे क्या बोलते हैं, मस्स शैतान औरत पर सवार हो जाता है, बातें करने लगता है, सारी चीज़ें होती। तो फरिश्तों को अल्लाह ने किससे पैदा किया, आग से पैदा किया, नूर से, किससे पैदा किया, नूर से पैदा किया। तो डिटेल में जब जाएंगे तो बातें अलग हैं, बड़े कितने बड़े बड़े फरिश्ते कितने हैं, फरिश्तों की ताकत कितनी है, फरिश्तों की क्या क्या काम है, फरिश्ते किस शक्ल में आते हैं, हदीस जिब्रील में हम पढ़ेंगे, जिब्रील अमीन किस शक्ल में आए, कैसे आए, वो सारी बातें उसमें हम पढ़ेंगे। तो एक और सवाल हमारे पास है, हमें दुआ किससे करनी चाहिए, जाहिर है दुआ अल्लाह ही से करनी चाहिए, हमारी दुआएं कौन सुनता है, अल्लाह ताला ही है जो हमारी दुआएं सुनता है। उसके बाद एक सवाल हमारे पास है जो आजकल हम मुआशरे में देखते हैं, लोगों के सामने देखते हैं, कि ये अकीदे से मुताल्लिक चीज़ है
कि तावीज़ लटकाना कैसे है। तो हज़रत सईद, ये सईद बिन जुबैर, ये तो सहाबी तो नहीं थे, सईद बिन जुबैर सहाबी नहीं थे, ताबी हैं। वो कहते हैं अगर कोई किसी के हाथ से तावीज़ काट देता है तो उसे एक ग़ुलाम आज़ाद करने का सवाब मिलेगा। तो उसे समझा को काटना, छोटे बच्चे के हाथ में रहा, काट डाले, उसके अम्मा बाबा तुमने काट डाली, क्या करना, सही सवाब का काम है, आप काट सकते हैं, लेकिन क्या करना, पहले उसे समझाना भाई ये चीज़ गलत है। इसलिए कि हदीस में क्या है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी को देखा, उनके हाथ में कड़ा था, अभी तो लेटेस्ट आ गए हैं, पहले डोरियाँ बांध देते थे, अब तो औरतें भी उनके लिए कड़े आ गए हैं, बंगड़े आ गए हैं, लेटेस्ट अंदाज में आ गए हैं। तो उन्होंने पूछा कि क्या है, उन्होंने कहा कि मुझे ज़रा वीकनेस है, इसके वास्ते मैं कड़ा डाला सो। अल्लाह के रसूल क्या बोले, ला यज़ीदुका इल्ला वहनन, ये जब तक तुम्हारे हाथ में रहेगा तुम्हारा वीकनेस और बढ़ जाएगा। तो फौरन उन्होंने क्या कर दिया, अगर तुम इसी को पहन के मरोगे तो जाहिलियत की मौत मरोगे, उन्होंने उसको क्या कर दिया, निकाल दिया। इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आदी बिन हातिम रज़ी अल्लाह अन, हातिम रज़ी अल्लाह हातिम, उनके बेटे के गले में सोने की वो सलीब देखी, गोल्ड की सलीब बोले तो क्रॉस। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आदि ये बुता कब तक फेंकते, पहनते, निकाल को फेंको जी। तो आदि क्या करे, फौरन निकाल को फेंक डाले, मुसलमान तय नए नए मुसलमान। तो इस तरह से तावीज़ ये चाहे कुरान की हो चाहे गैर कुरान की हो क्या नहीं करना है, जायज़ नहीं है। तो तावीज़ में तावीज़ अलग है, अत्ता वाला अत्ती वाला ये अलग है। अत्ता वाला का मतलब ये ख़ास तावीज़ है जो औरतें अपने शोहर की मोहब्बत के लिए डालती हैं, हमारे नौशो हमारे साथ ही रहना, इधर उधर नहीं देखना, उसके वास्ते वो जो तावीज़ डालते उसका नाम क्या, अत्ता वाला या अत्ती वाला। ये ख़ास अमल किसके वास्ते है, नौशो के वास्ते, वो ले को क्या किस तके के नीचे रखते हैं, क्या की करते हैं, बहुत कोशिशें करते हैं, पहले वो छुरी को दम करके दे देते सास साहब, वो तके के नीचे रखते थे। तो मेरे कहे तके के नीचे रखे तो क्या, ऊपर रखे तो ज़रा मुश्किल हो जाएगा मसला। हाँ बहरहाल ये सारी चीज़ें क्या हैं, गलत हैं। तो ये सारी की चीज़ें तावीज़ में आती हैं। तावीज़ ये बाद में हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला की बात किताब तौहीद में नकल की है कि चाहे तावीज़ कुरान की हो या गैर कुरान की हो उसका लगाना क्या है, मना है। बात साफ हो गई, तावीज़ लटकाना क्या है, शिर्क है। साफ सीधी बात क्या है, शिर्क है। जैसे बहुत सारे लोगों को हम देखते हैं हाथों में डोरियां हैं, लाल अलग काली अलग, इस सारी की सारी इसी में आते हैं, चाहे वो डोरी लगाए या काली पोत का हार लगाए, या जब भी कभी हम निखे में बैठते हैं तो वो संदल में डुबो के लाते हैं, उस पर उन्हों दम करना कहते, कौन खाजी साहब उन्हें दम करके दिए तो बोले जाके काली पोत का हार किसे पहनाते हैं, दुल्हन को, पता कि यही चीज़ें सारी चीज़ें हैं जो गलत हैं। उसके बाद एक और चीज़ हमारे साथ है, क्या कब्र वाली मस्जिद में नमाज पढ़ सकते हैं शुएब साहब, नहीं पढ़ सकते, कभी हम नहीं पढ़ते हैं। तो कब्र वाली मस्जिद है, क़िबले की तरफ अगर सारी कब्रें हैं तो बेहतर है, मशकूक बाज़ मस्जिदें ऐसी हैं किधर कब्र है हमारे समझ में नहीं आता, इधर उधर उधर इधर कब्रें हैं। अच्छा अब अगर कोई सवाल कर बैठे तो मस्जिद नबी में भी कब्र है ना, तो मैं वहाँ भी नमाज पढ़ते ना कैसा, क्या जवाब देंगे शुएब साहब, अगर वैसा अगर कहीं हो तो पढ़ सकते, अगर दीवार है पूरा उसे चौकुर ऐसे कर दिया गया है सामने उसका जहत नहीं आता है तो आदमी, ऐसा सवाल लोग करते हैं, अगर हम लोग ऐसा करते हैं तो ऐसा सवाल आता है उसका जवाब भी हमको देना चाहिए। अच्छा एक और सवाल यहाँ है, तो हम लोग चूँकि पहला दिन है तो अकीदे के सारे सवाल, ताकि हमको मालूम हो कि हम कितने पानी में हैं, ताकि हमको हमारा अकीदे का ये कितना है ज़रा मालूम हो, तो क्या खबरों का तवाफ़ करना जायज़ है। मुमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, अल्लाह के नबी मैं कब्रिस्तान जाऊँ तो क्या दुआ पढ़ूँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको दुआ सिखलाई।
और ये भी हदीस है, लान अल्लाहु ज़व्वारातिल क़ुबूर, अल्लाह ताला की लानत है उन औरतों पर जो कब्रों की ज़्यादा ज़ियारत करती हैं। तो मतलब कभी कभार जा सकती हैं क्या, या अक्सर नहीं जा सकती, या ज़्यादा जा सकती हैं? तो अलग अलग चीज़ें। तो यहाँ ये कहते हैं कब्रों की ज़्यारत अलग है, तवाफ़ अलग है। तवाफ़ कब्रों के चक्कर लगाना, जैसे हम लोग यहाँ कब्रस्तान में देखते हैं फजर होते ही लोग उदबत्ती लेके आ जाते हैं, 10-15 उदबत्ती लाते हैं और कब्र के पास उदबत्ती लगा के बैठते हैं, और वहाँ एक इमाम साहब रोज़ाना बैठे रहते हैं, कौन आंगा बुला को ले जाऊँगा, ये कौन आदबा बुला लगे, वहाँ वो खबर वहाँ है, फिर उनको वहाँ से दम कर को आए तक और एक रेडी बैठा रहता, उन्हें बुला लग जाता। तो बरकैफ कब्रस्तान मगफिरत की दुआ के लिए है, बत्तियाँ जलाने के लिए नहीं है। तो कब्रों का तवाफ़ करना जायज़ नहीं है। इसी तरह एक और सवाल हमारे साथ है कि क्या मुर्दे हमारी पुकार और दुआ सुन सकते हैं? अगर आप नहीं सुन सकते हैं कह दें सारा कारोबार बंद हो जाएगा, नहीं? तो इसीलिए हमने एक ऐसी ये रखी है कि मुर्दे सुनते हैं, तभी तो सारे दरगाहें आबाद हैं। जिस दिन हम कह देंगे कि मुर्दे सुनते नहीं हैं तो सारे दरगाह वीरान हो जाएंगे, कोई आएगा नहीं। जब सुनते नहीं तो जाने का ज़रूरत क्या है? तो इन कहते हैं अल्लाह ताला ने खुद नबी से कह दिया, इन्नका ला तुस्मिउल मौता, आप मुर्दों को सुना नहीं सकते। ठीक है, ये तो कुरान की आयत है कि मुर्दे सुनते नहीं हैं। अब अगर कोई कहता है कि बद्र की जंग के बाद खलीब बद्र एक बड़ा सा गढ़ा खोदा गया, इसमें बद्र की जंग में जो मुशरिकीन मर गए थे अबू जहल वगैरह, उनको उस गड़े में डाल दिया गया, इसको कलीब बद्र कहते हैं, तो बद्र का गढ़ा। उसके बाद 2 दिन के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ खड़े ऊँट घोड़े पर खड़े हुए, ऊँट या घोड़ा जो भी था सवारी, और आवाज़ देकर कहा, एक एक का नाम लेकर पुकारे जितने भी लोग थे। तो सहाबा ने कहा, अल्लाह के रसूल आप ऐसे लोगों को पुकार रहे हैं जिनकी लाशें सड़ गई, 2 दिन हो गए, 2-3 दिन हो गए सड़ गई हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैं जो कुछ कह रहा हूँ वो लोग सुन रहे हैं, तो आप मुर्दे सुनते कि नहीं सुनते? क्या वो एक ख़ास वक्त के लिए था जो अल्लाह ताला ने अल्लाह के नबी की बात को उनको सुनाया था, वरना हर एक कब्र में जो सो रहा है वो हमारी बातें सुनते नहीं हैं। इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कब्र शरीफ पर हम जाते हैं, सलाम पढ़ते हैं, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारा सलाम सुनाया जाता है, अल्लाह ताला की तरफ से सुनाया जाता है। कि बार बार कुरान की आयत कहते हैं वला किल्ला यशुरून, उन लोगों को शुरूर नहीं है, वो लोग महसूस नहीं कर पाते हैं। अच्छा, इसके बाद एक और चीज़ हमारे साथ है, क्या दरगाह में जाना जायज़ है? क्या बोलेंगे? जायज़ नहीं है, जायज़ नहीं है। उसके बाद एक और सवाल है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का क्या माना है? अलग अलग माने लोगों ने बनाए हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का माना, इसका सही जो तर्जुमा हम लोग करते हैं, अल्लाह के अलावा कोई सच्चा माबूद नहीं है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, यही इसका सही माना है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ओके, उसके बाद एक और चीज़ हमारे साथ है, जादू करना कैसा है? जादू करना कैसा कर सकते? तो जादू करना गुनाह है, कबीरा है, मुबिकात, इसे क्या बोलेंगे, असबअल मुबिकात, 7 बड़े बड़े गुनाहों में से एक गुनाह है, असबअल मुबिकात, जादू 7 बड़े बड़े गुनाहों में से एक गुनाह है। इसीलिए कहते हैं हद्दुस्साहिरी कत्ल, जादूगर की सज़ा क्या है? कत्ल है, कत्ल है। जादू ना तो कर सकते हैं ना तो जादू का इलाज जादू से कर सकते हैं, अलबत्ता उसका इलाज बताया गया है, मुआवज़तैन है, कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक। तो जादू करना कुफ्र है, क्या है? कुफ्र है। जैसे अल्लाह ताला ने सूरतुल
बकरा उस आयत में कहा हारूत व मारूत, सुलेमान सलाम की उस आयतों का जिक्र करके हारूत और मारूत के मा युअल्लिमानि मिन अहदिन हत्ता यकूला इन्नमा नहनु फितना पूरी आयतें हैं। तो जादू करना ये क्या है? कुफ्र है। तो एक बात हमारे साथ और इन्होंने बताया कि हम अल्लाह ताला की इबादत कैसे करें, कैसे करें, कैसे करें। अब इन्हों क्या उसमें अलग अलग सूफिया क्या बोलते हैं, वाह ना क्या भी मालूम नहीं, अल्लाह इबादत करो क्या हमें करते, ये गलत, ये गलत। बोलते हैं राबिया बसरिया लोटे में पानी लेकर जा रहे थे, लोग पूछे अम्मा कहाँ जाते हैं, नहीं नहीं लोग जहन्नम की डर से अल्लाह की इबादत करते हैं इसलिए लोटा पानी से जहन्नम को बुझाने चल जाते हैं। जहन्नम लोटा पानी से बुझ जाती, ऐसा है क्या? जहन्नम सहाबे किराम बैठे हैं, अचानक जोर की आवाज़ आई तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि 70,000 साल पहले एक पत्थर डाला गया, आज वो अपनी गहराई को पहुंचा है। कितना गहरा रहेगा जहन्नम? जहन्नम को जिस दिन खींच कर लाया जाएगा तो कितने 70,000 फरिश्ते होंगे, अल्फा जिमाम उसकी नकीले होंगी, उसे खींच कर लाया जाएगा, बेकाबू हो जाएगी जहन्नम। और जहन्नम ऐसी जिसमें जितने लोग डालेंगे डाले जाएंगे, जहन्नम कहेंगे हल में मस्जिद हबी हैं क्या, यहाँ तक कि अल्लाह उसमें अपना पैर रखेंगे, जहन्नम कहेगी कत कत बस है बस। वो जहन्नम कैसे रहेगी, वो जहन्नम कैसे रहेगी, कितनी खतरनाक, कैसी जहन्नम, जहाँ के खाने, जहाँ का लिबास, जहाँ का, जहाँ की प्यास, जहाँ जहाँ की गर्मी, ऐसी जहन्नम को बुझाने के लिए कितना ले जा रहे हैं, लोटा पानी ले जा रहे हैं। तो ये किस्से कहानियाँ हैं इन सूफियों के, तो सुनकर वो लोग नाराबाजी करते हैं, अल्लाहु अकबर क्या बोले क्या बोले। तो हम लोग ऐसा नहीं बोल सकते हैं। कल एक साहब की तकरीर सुन रहा था, शायद तेलंगाना के हैं, वो हदीस का मजाक उड़ा रहे थे। वो नमाज में खड़ते ना क्या कि टचिंग करते, बा उंगली से उंगली लगाने क्या मजाक करते हो, टचिंग करते वो। अब हदीस का मजाक खींचना है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोले कि नमाज में खड़ो तो टखने से टखना लगाओ, कांधे से कांधा लगाओ। वैसे हदीस को मजाक करते सब लोग हंसते, तो ऐसे लोगों का अंजाम क्या होगा अल्लाह बेहतर जानता है। तो हम कहते हैं कि जैसे हमने कहा अल्लाह की इबादत कैसे करनी है, जहन्नम से डर कर जन्नत की यास और उम्मीद लगाकर, डर और खौफ, डर और उम्मीद। इसीलिए इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाह ने क्या कहा कि परिंदा जब उड़ता है तो उसके दो पर होते हैं, एक पर जहन्नम का डर है, एक पर जन्नत की उम्मीद है। ये दोनों पर बैलेंस से चलेंगे तो हम मंजिल मकसूद तक पहुंचेंगे। अगर जरा भी अनबैलेंस हो गया परिंदा लड़खड़ा के गिर जाएगा। अगर हमें हद से ज्यादा जोश में आ गए, जैसे लोग मस्जिद में बैठ को हूरा बांट लेते, जन्नत में महला बांट लेते, अब आ फैसल तुझे जन्नत में वो दो महला, फैसल साहब मुझे देते जन्नतुल फिरदौस तुम्हारी शख्स। अगर इस तरह हम करते हैं तो ये क्या होगा, तो हमने हद से ज्यादा क्या हो गया, उम्मीद रख ली। जैसे यहूदियों की आदत थी, यहूदियों ने कहा कि लयदुल जन्नत इल्ला मन काना हुदन औ नसारा, जन्नत में यहूदी जाएंगे नसारा जाएंगे और कोई नहीं जाएगा, ये बात भी गलत है। हाँ अगर हम ज्यादा डरने लगे कांपने लगे तो ये भी गलत है। डर और खौफ दोनों क्या होना चाहिए, बैलेंस के साथ जाते रहना चाहिए, तब हम अल्लाह की उस जन्नत को पा सकेंगे। तो इबादत डर और खौफ से हो गया। तो इसी तरह एक और चीज हमारे साथ है, जन्नत के कितने दरवाजे हैं, आठ दरवाजे हैं, आठ दरवाजे हैं। अल्लाह हम सबको बस किसी ना किसी दरवाजे से क्या कर दे, अब किस दरवाजे से ले जाए अल्लाह की मर्जी है, लेकिन बस दाखिल कर दे जन्नत में, हम सबको दाखिल कर दे इंशाअल्लाह। आठ दरवाजे हैं,
जहन्नम के कितने बनो, सात। लहा सब आतु अबवाब, कुरान की आयत भी याद रखना साथ। लहा सब आतु अबवाब लिकुल्ली बाबी मिनहुम जुज़ुम मक्सूम, हर दरवाजे के लिए अलग अलग कैटेगरीज हैं। हर दरवाजे के लिए क्या है, अलग अलग दाखिल होने वाले हैं बेनमाज़ियाँ। तो ये तो तय है कि जहन्नम में हमेशा के लिए कौन रहेंगे, काफिर, मुशरिक, मुनाफिक, अबू लहब और उसकी बीवी, फिरौन और उसका लश्कर, ये सारे के सारे क्या होंगे, हमेशा के लिए जहन्नम में रहेंगे। ठीक है, उसके बाद एक और चीज़, जन्नत किनके लिए है। तिलकल जन्नतुल्लती नूरितु मिन इबादिना मन काना तकिया, ये जन्नत है हम हर उस आदमी को देंगे जो मुत्तकी होगा। आप तकवे वाले हैं तो जन्नत आपकी है, ऐसा नहीं कि मैं दावा करूं कि जन्नत मेरी। तिलकल जन्नतुल्लती नूरितु मिन इबादिना, नेक आमाल करने वाले अल्लाह ताला के फर्माबरदार बंदों के लिए जन्नत है। जन्नत किसके लिए है, तो बहुत सारे हैं, वो खामखा हर एक इन्हें काफिर, इन्हें काफिर है, उन्हें फासिक है, उन्हें फाजिर, ऐसा बोलने हम चांस, हम लोग कैसे बोलेंगे कौन ये जहन्नमी उन्हें जन्नती, ऐसा बोलने हमको जान ये नहीं। अल्लाह से हम उम्मीद रखते हैं कि अल्लाह ताला हर कलिमा गो मुसलमान को जो मुवाहिद हो, अल्लाह उसे क्या अता करे, जन्नत अता करे। तो उसके बाद एक और सवाल है कि जहन्नम किन लोगों के लिए, जहन्नम में कौन जाएंगे, हमने बताया काफिर, मुशरिक, मुनाफिक, हाँ। तो जह फिद्दरकिल असफल मिनन्नार, फिद्दरकिल जहन्नम के सबसे नीचे तहखाने में होंगे। और ये जो अबू लहब है, हाँ, हम्मालतल हतब उसकी बीवी है, फिरौन, आले फिरौन, फिरौन का जो लश्कर है, लाऊ लश्कर है, ये सारे कहाँ जाएंगे, जहन्नम में जाएंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह, ये तौहीद के कुछ बुनियादी सवालात थे जो आज पहले दिन हमने पढ़ा। तो कल भी हमारे साथ कुछ सवालात हैं, इसी से पहले इसे पूरा हम लोग एक मरतबा कर लेते हैं ताकि हमको थोड़ा, आपको कुछ मालूम तो हुआ नहीं, तो ये रिकॉर्ड है, जो लोग नहीं आ सके हैं देर से आए, एक बार रिकॉर्ड सुन लीजिए, बहुत सारी तफसीर आपके सामने आ जाएगी इंशाल्लाह। तो इसी पर हम बस करते हैं, कल फिर हमारी आपके साथ मुलाकात होगी। अल्लाह ताला ने जो कुछ हमने सुना है, अल्लाह ताला उसे हम सबको याद रखने की तौफीक दे। इलाहुल आलमीन हम सबको अपने मुवाहिद बंदों में शामिल फरमा। ऐ अल्लाह हम सबको अपनी जन्नत में दाखिला नसीब फरमा। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।